एम्पेयर भी तो सही ले रहा था, क्यों ट्रिप हो रहा है यूनिट। लेकिन मुझे 100% पावर का ही प्रॉब्लम है और ऐसा कुछ नहीं है। सर्विस भी कर दी हो, वो लेके पीसीबी वो ख़राब है, उसका कनेक्टर सारा ख़राब है। ये देख, थर्टी 39.8। ये हो सकता है 24 पावर छोड़ रहा है। 24 जाएगा तो पूरा पावर जाएगी ना, इसलिए थर्मोस्टेट की पावर जा रही है ना। ट्रिप होगा तो थर्मोस्टेट की पावर तो जाएगी नहीं।